भाई ये अपनी XUV 3XO AX5 वेरिएंट, इसका ऑटोमेटिक हेडलैम्प और वाइपर के साथ आती है। मैं अभी गाड़ी धो रहा था तो मैंने क्वेश्चन आया मेरे दिमाग में कि अगर मैं सनरूफ खोल के रखूं और ऑटोमेटिक हेडलैम्प और ऑटोमेटिक वाइपर्स चालू कर दूं, ये ऑटोमेटिक वाइपर ऑन हो गया और कभी बारिश आ जाए तो क्या मेरी सनरूफ बंद होगी या नहीं होगी? तो गाड़ी का इग्निशन ऑन है, ऑटोमेटिक वाइपर चालू हो गए, पानी डाल के देखते हैं। तो नहीं भाई, टाटा जैसे अपनी महिंद्रा में तो ये ऑप्शन नहीं आता है।